खोरीबाड़ी पुलिस ने भारी मात्रा में प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक दंपति को किया गिरफ्तार। We are the dreamers, the achievers, and the leaders. Come, join us today. खोरीबाड़ी पुलिस ने भारी मात्रा में प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक दंपति को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के नाम 57 वर्षीय जयलाल सिंह और 42 वर्षीय चंपा सिंह है। वो पूर्व बदराजोत के निवासी है। पुलिस सूत्रों के अनुसार खोरीबाड़ी पुलिस ने बीती रात को खोरीबाड़ी के बतासी अस्पताल संलग्न इलाके में एक घर में अभियान चलाया और 101 बोतल प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद किया। इस घटना में दंपति को गिरफ्तार कर लिया गया। आज आरोपी को सिलीगुड़ी महकमा अदालत में पेश किया गया है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। अच्छा सुनें আমরা যখন কোনো কোনো জায়গায় ভালো হলো আমরা যখন যাই না তখন ওখানকার দুই লোক আমরা যে লোকাল লোকের নাম কেন তাদের আসুন আপনি